We were studying about the nature of management. So a second nature of management is management as an art. Why we are considering management as an art? So before that we have to study what is management or what is an art. Okay, the meaning of art we have to study. अब यहाँ पर art क्या है? ये एक कला क्या होती है? Means how to apply the theoretical knowledge. हम theoretical knowledge को कैसे apply करते हैं, जैसे कि इसमें सामने आप देख सकते हैं, आप लिखा हुआ है, इट इज़ द स्किलफुल एंड पर्सनल एप्लीकेशन ऑफ एग्जिस्टिंग नॉलेज टू अचीव डिज़ायर्ड रिजल्ट. हमारे पास जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है हमने उसको स्किलफुली कैसे अप्लाई करना है उन सिचुएशंस पे ताकि हमें वो आउटकम मिल सकें जो हम चाहते हैं. ये हम कह सकें इट इज़ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ एग्जिस्टिंग नॉलेज. ओके, या हम कहें इट कैन बी एक्वायर्ड थ्रू स्टडी, ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंस. यहाँ पर हम इसको कैसे हासिल कर सकते हैं? हम इसको प्रॉपर स्टडी करके, हम ऑब्जर्व करके, या फिर हम इसको प्रॉपर एक्सपीरियंस करके. ओके, जैसे कि हमने कहा कि आपके पास नॉलेज तो है बट उसको अप्लाई जब हम करेंगे इट बिकम्स एन आर्ट. सिंपली वी गॉट विद द एग्जाम्पल, हमने एक एग्जाम्पल पढ़ा था इंजीनियर का, जिसमें एक पर्सन ने कोर्स कंप्लीट करने के बाद उसके पास वो प्रॉपर नॉलेज होती है जो एक इंजीनियर कोर्स के फील्ड में होनी चाहिए. स्पेशलाइज्ड फील्ड है, चाहे मैकेनिकल है चाहे सिविल है, जो भी इंजीनियरिंग है. तो यहाँ पर जब पढ़ने के बाद या कोर्स कंप्लीट करने के बाद वो पर्सन जब आकर कहीं पर एज अ इंजीनियर काम करेगा, सो दैट विल बी नोन एज एन आर्ट. सॉरी, देयर इज अ स्पेलिंग मिस्टेक. ओके, सो when a person after completing the course of engineering starts working as an engineer, his work is known as art. तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि साइंस को हम थियोरेटिकल नॉलेज के बेसिस पे जज करेंगे और हम कहते हैं कि आर्ट जो है उसको हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन के ऊपर हम देखते हैं. तो दैट्स वाई हम दोनों मैनेजमेंट और साइंस को हम इस तरह से पढ़ेंगे. तो सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि मैनेजमेंट को हम साइंस कैसे देखते हैं. तो हाउ मैनेजमेंट इज इन आर्ट. सबसे पहले एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज. यहाँ पर आपके पास कह रहे हैं कि बहुत सारी नॉलेज होती है आपको मैनेजमेंट के अंदर, जैसे कि आपको मार्केटिंग मैनेजमेंट हो गया, फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो गया, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट हो गया. मैनेजमेंट इज़ अ ब्रॉडर सब्जेक्ट विच इंक्लूड्स वेरियस लिटरेचर और डिफरेंट एस्पेक्ट्स. जैसे कि आपने फाइनेंस को कैसे मैनेज करना है, या मार्केटिंग कैसे करनी है, या फिर हम कहें मार्केटिंग के क्या क्या एस्पेक्ट्स हैं, हमें कैसे क्या स्टडी, मार्केट को स्टडी कैसे करना है, उसको रिसर्च कैसे करनी है, हम अपने प्रोडक्ट्स को किस तरह से या किस किस तरह की हम प्रोडक्ट देखते हैं, हम किस तरह की हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उन चीज़ों को, या हम कैसे प्राइस को देखेंगे, एनालाइज करेंगे, या किस किस तरह की प्राइसिंग होती है प्रोडक्ट की, या फिर हम बात करें प्रमोशन कैसे करें अपने जो भी हमने हमारा सामान है उसका. तो ये सब क्या है, हम मार्केटिंग करने के तरीक़ों की बात कर रहे हैं, उसकी रिसर्च की बात कर रहे हैं. ओके, ऐसे ही ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्स दैट इज़ योर फैकल्टी, योर एम्प्लॉयज़, और हम स्टाफ की बात करें तो ये सब उनको मैनेज कैसे करना है, कैसे उनसे काम निकलवाया जाए, कैसे उनको मोटिवेट किया जाए. दीज आर ऑल अंडर द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. तो यहाँ पर कहते हैं कि एग्जिस्टेंस होती है थ्योरेटिकल नॉलेज की, और फिर हम कहते हैं कि मैनेजर जो है इस चीज़ में स्पेशलाइज होता है. दैट्स वाई कि हम यहाँ पर बात करें कि इस आर्ट में, अगर हम एज एन आर्ट बात करें, जैसे कि आर्ट इज़ अप्लाइड ऑन द बेसिस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज, तो येस देयर इज एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज टू बी अप्लाइड while doing or while managing any task. Okay, next is personalized application. because जब आपके पास theoretical knowledge है, when you have the theoretical knowledge you have to apply to the activities which is allotted to you. तो ये हम थ्योरेटिकल नॉलेज को जब हम अपने वे से, या हम कहें कि गिवन सिचुएशंस के अकॉर्डिंग कहीं अप्लाई करते हैं, विच इज़ प्योरली बेस्ड अपॉन योर क्रिएटिविटी and your skill, capabilities, and even your theoretical knowledge, so it becomes personalized where you yourself experience कि हमने उस चीज़ को किस तरह से हमने अप्लाई किया, कौन सी चीज़, आपकी theoretical knowledge को हमने कैसे अप्लाई किया उस गिवन सिचुएशन के अंदर जो अभी अवेलेबल है या करंटली चल रही है मार्केट के अंदर. ओके,
सो वहीं पर यही कहा जा रहा है कि हम जब बात करते हैं कि हर एक इंसान का, जैसे कि हर एक पर्सन का एक अपना अपना अप्लाई करेंगे हम मैनेजमेंट को। जैसे कि अगर एक टीचर है तो वो अपने हिसाब से मैनेज करेगा, आप स्टूडेंट है आप अपने हिसाब से मैनेज करेंगे, और आपकी पर्सनलाइज्ड अप्रोच होगी, आप अपने अकॉर्डिंग, आप अपने थियोरेटिकल नॉलेज के बेसिस पे आप उन चीज़ों को मैनेज करेंगे। ओके, नेक्स्ट इज अबाउट बेस्ड अपॉन प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। येस, इट इज़ प्योरली बेस्ड अपॉन प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। जैसे कि हम बात करें तो कह रहे हैं कि रियलिटीज़ जो है हमारी के बेसिस पे होती है, प्रैक्टिस करते हैं हम उनको बार बार, और बार बार हमें पता चलता है कि जब हम उन चीज़ों को अप्लाई करते हैं तो इट मीन्स वी आर प्रैक्टिसिंग दैट एक्टिविटी और दैट काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट। तो इस वजह से हमें उसके ऊपर डिफरेंट क्रिएटिव मेथड्स भी अप्लाई करने पड़ते हैं, थोड़ा इनोवेटिव स्ट्रेटजीज भी अप्लाई करनी पड़ती हैं। हमें देखना पड़ता है कि हम किस तरह से अपने थ्योरेटिकल नॉलेज को अप्लाई करें ताकि हम क्या ला सकें, एक डिज़ायर्ड आउटकम ला सकें। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि इस तरह जब हम अपनी प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी को यूज़ करेंगे तो हम क्या कर सकते हैं कि हम अपनी जो है डिफरेंट स्टाइल्स को, मैनेजमेंट के डिफरेंट स्टाइल्स को निकालेंगे या बनाएंगे, जिससे कि हमें पता लगेगा कि हम कैसे मैनेजमेंट को डिफरेंट स्टाइल्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो दैट्स व्हाई मैनेजमेंट इज कॉल्ड एन आर्ट, बिकॉज इट हैज़ इट्स प्रैक्टिकल एप्लीकेशन। हम इसको पढ़ के ही नहीं अप्लाई, हम इसको पढ़ के ही कुछ चीज़ों को मैनेज नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए मैंने मैनेजमेंट के बारे में पढ़ा, जस्ट नाउ वी आर लर्निंग व्हाट इज़ मैनेजमेंट, बट जब हम इसको रियल लाइफ में या किसी सिचुएशन में अप्लाई करेंगे it becomes an art। आज आप पढ़ रहे हैं मैनेजमेंट, it is purely upon it's purely based upon what you are learning, its concepts and all, it is a theoretical knowledge। but अगर मैं बात करूँ इसको अप्लाई करने की, या जब आपको कोई टास्क दिया जाएगा सच एज मेकिंग ऑफ प्रोजेक्ट फाइल फॉर द फाइनल इवैल्यूएशन बाय द CBSE, और फिर उसके बाद आप किस तरह से अपनी चीज़ों को मैनेज करते हैं, आप कैसे रिसोर्सेज को मैनेज कर रहे हैं, या फिर आप इवन आप जो भी आप प्रोजेक्ट के अंदर लेंगे चीज़ों को, उसको कैसे मैनेज करके आपने बनाया, डैट ऑल विल बिकम योर आर्ट। आपने किस तरह से अपने टाइम को मैनेज किया, इट विल ऑल्सो एन आर्ट। जब आप पढ़ेंगे कि टाइम को कैसे मैनेजमेंट करना है, फिर जब आप अप्लाई करेंगे तो इट बिकम्स एन आर्ट। फर्दर जब आप किसी फील्ड वर्क में जाते हैं या अपना बिजनेस करते हैं, यू हैव टू मैनेज ऑल दिस थिंग। आज आप इनको पढ़ रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आज आप अकाउंटेंसी पढ़ रहे हैं, तो आप अकाउंटेंसी के जो भी आप बुक्स बना रहे हैं या बुक्स ऑफ अकाउंट्स आप जो भी पढ़ रहे हैं, जैसे अभी आप पार्टनरशिप पढ़ रहे होंगे, तो इसको आपने अभी पढ़ा, लेकिन जब आप एक्चुअली इसको अप्लाई करेंगे या फिर आप इसको यूज़ करते हैं प्रैक्टिकली, तो दैट विल बिकम एन आर्ट। हाउ यू आर स्किलफुली यूजिंग योर थ्योरेटिकल नॉलेज टू अचीव द डिज़ायर्ड रिजल्ट्स। ओके, सो this is the implication of the theoretical knowledge। It becomes an art when you have the theoretical knowledge। तो ये आपका साइंस होता है, ठीक है। तो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। और हम साइंस को जब हम कहते हैं कि मैनेजमेंट इज़ अ साइंस, सो इट इज़ नॉट अ प्योर साइंस, ओके, इट इज़ एन अप्लाइड साइंस। अप्लाइड मतलब जब आप इसको अप्लाई करके देखते हैं ऑन द गिवन सिचुएशन, और इसको इनएग्जैक्ट साइंस के नाम से भी हम जानते हैं। हो सकता है कि आपको कोई फीचर आ जाए इनएग्जैक्ट और अप्लाइड के ऊपर। सो येस, इट हैज़ अ नेचर ऑफ अप्लाइड साइंस। तो मैनेजमेंट को अप्लाइड साइंस कैसे कहेंगे? सो येस, आपको वहाँ पर एज जो फीचर्स हैं और जो डिफरेंट टेस्टिंग मेथड्स दिए हुए हैं उनके बेसिस पे आपको इसको डिफाइन करना पड़ेगा। ओके, सो नेक्स्ट वी विल गो थ्रू द नेक्स्ट नेचर, दैट इज़ मैनेजमेंट एज अ प्रोफेशन। वो हम इसके नेक्स्ट पढ़ेंगे। थैंक यू सो मच।